गुड मॉर्निंग डॉक्टर्स। आज हम पढ़ने वाले हैं हार्ट साउंड्स। हार्ट साउंड्स को मेनली मैंने डिवाइड किया है नॉर्मल हार्ट साउंड्स और एबनॉर्मल हार्ट साउंड्स। नॉर्मल हार्ट साउंड्स में हमारे पास 4 हार्ट साउंड्स हैं, S1, S2, S3 एंड S4। कंडीशंस अप्लाई होती हैं कि किस तरह S3 एंड S4 नॉर्मल हार्ट साउंड्स हैं, और इन सम केसेस हम ये कहते हैं कि एबनॉर्मल साउंड्स हैं S3 एंड S4। ठीक है, इनको मैंने दो पार्ट्स में डिवाइड कर लिया। ठीक है, पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि S1 क्या है, S2 क्या है, S3 क्या है और S4 क्या है। S1, S2 एंड S3 को जानने से पहले आपको ये पता होना चाहिए कि हार्ट में वॉल्व्स कौन से होते हैं और किस तरह वो काम करते हैं। ठीक है, तो हार्ट के वॉल्व्स के बारे में बताऊंगा और इसकी जो फिजियोलॉजी के ये काम कैसे करते हैं वो ऑलरेडी मैंने पीछे वीडियोस में बता चुका हूँ कि वेंट्रिकुलर फिलिंग जब होती है या कार्डिक साइकिल में मैंने बताया कि किस तरह वॉल्व्स क्लोज होते हैं और किस तरह इनकी फिजियोलॉजी होती है। ठीक है, तो मैं इसमें ये बताऊंगा कि कौन कौन से वाल्व्स कहाँ कहाँ प्रेजेंट होते हैं। मैं अगेन रिपीट करता हूँ कि यहाँ पे होता है हमारे पास माइट्रल वाल्व। ये मैंने लेफ़्ट हार्ट बनाया है और ये मैंने राइट हार्ट बनाया है, बट ये कोई एनाटॉमिकल करेक्ट डायग्राम नहीं है। लेफ़्ट हार्ट साइज़ में बड़ा होता है लेकिन राइट छोटा होता है, तो मैंने इसको ड्रा करते हुए मुझसे मिस्टेक हुई। तो आप सपोज़ ये लेफ़्ट साइड और ये राइट साइड। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है कि ये जो लेफ़्ट साइड में एट्रियम और वेंट्रिकल के दरमियान वाल्व होते हैं, इनको बोलते हैं हम माइट्रल वाल्व। ठीक है, वेंट्रिकल और एओर्टा के दरमियान जो वाल्व होते हैं उनको बोलते हैं एओर्टिक वाल्व। ठीक है, ये एओर्टिक वाल्व है और ये माइट्रल वाल्व है। अगर हम राइट साइड पे आएँ तो इसमें देखें आप, ये एट्रियम और वेंट्रिकल, राइट एट्रियम और राइट वेंट्रिकल के दरमियान जो वाल्व्स होते हैं उनको बोलते हैं ट्राइकस्पिड वाल्व्स। ठीक है, और फिर नेक्स्ट जो है हमारे पास वेंट्रिकल और पल्मोनरी आर्टरी के दरमियान जो हमारे पास वेन होता है के दरमियान हमारे जो पास जो वॉल्व होते हैं उनको बोलते हैं हम पल्मोनरी वॉल्व्स। ठीक है, ये दो पार्ट हैं हार्ट के और इसमें 4 बेसिक वॉल्व्स हैं। ठीक है, तो होप सो कि ये आपको समझ आया। ठीक है, अभी हम चलते हैं हार्ट साउंड्स की तरफ। इसमें यह है कि हमारे पास S1 कैसे प्रोड्यूस होती है। S1 हमारे पास माइटल वाल्व और ट्राइकस्पिड वाल्व के क्लोजर से पैदा होती है। ठीक है, पहले मैं एक बार बात कंफर्म कर दूँ कि कोई भी हेल्दी वाल्व जो कि फिज़िकली नॉर्मल ह्यूमन बॉडी में हो वो साउंड प्रोड्यूस नहीं करता जब वो ओपन होता है। ठीक है, एनी वाल्व ऑफ द हार्ट विच ओपन्स डू नॉट प्रोड्यूस एनी साउंड। ओके, ये बात आपने याद रखनी है। नेक्स्ट मैं ये बता रहा था कि S1 कैसे प्रोड्यूस होता है, माइट्रल वाल्व और ट्राइकस्पिड वाल्व। मीन दैट एट्रियम और वेंट्रिकल के दरमियान जो वाल्व्स होते हैं वो एक साथ जब क्लोज होते हैं तो उसको हम बोलते हैं कि ये S1 साउंड प्रोड्यूस हुआ है। ठीक है, तो ये हमारे पास नॉर्मल साउंड होता है। ठीक है, और ये होता है सिस्टोलिक साउंड। ठीक है, मैं बताता हूँ लास्ट पे कि सिस्टोलिक कैसे होता है। ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास सेकंड वन है एओर्टिक वाल्व और पल्मोनरी वाल्व। एओर्टिक वाल्व हमारे पास थे लेफ्ट वेंट्रिकल और एओर्टा के दरमियान जो वाल्व एओर्टिक वाल्व्स थे, और पल्मोनरी आर्टरी और राइट वेंट्रिकल के दरमियान जो वाल्व थे पल्मोनरी वाल्व। ठीक है, तो ये होंगे हमारे पास पल्मोनरी S2 साउंड प्रोड्यूस करेंगे जब ये क्लोज होंगे। ठीक है, तो हमारे पास एओर्टिक और पल्मोनरी वाल की वजह से जो साउंड प्रोड्यूस होती है उसको हम S2 बोलते हैं। ठीक है, इसके दो कंपोनेंट होते हैं, एओर्टिक कंपोनेंट और पल्मोनरी कंपोनेंट S2 साउंड के, वो मैं बताता हूँ कि किस तरह दो होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है हमारे पास रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग से S3 साउंड प्रोड्यूस होती है। इसमें एक सीन क्या होता है, इसमें ये होता है कि जब आप एक्सरसाइज कर रहे होते हैं, एक्सरसाइज जब कर रहे होते हैं तो आपकी ह्यूमन बॉडी जो है वो बहुत ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस कर रही होती है, और ब्लड बहुत तेज़ी के साथ हमारा जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो लेके हमारे हमारे राइट एट्रियम में आ रहा होता है। ठीक है, जब राइट एट्रियम में आ रहा होता है तो इसको यहाँ पे पंप करते हुए जब हमारे पास राइपड वेंट्रिकुलर फिलिंग होती है, ये वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज़ में मैंने बताया था कि राइपेड वेंट्रिकुलर फिलिंग कैसे होती है और क्यों होती है। ठीक है, तो वेंट्रिकुलर फिलिंग की आप वीडियो देख लेंगे, उसमें मैंने बताया था। तो इसमें जब रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग बहुत फास्ट होती है एक्सरसाइज के दौरान, तो उस टाइम जो साउंड प्रोड्यूस होती है उसको हम बोलते हैं S3 साउंड। ठीक है, ये वेंट्रिकुलर फिलिंग की वजह से होती है। ठीक है, और फिर नेक्स्ट है हाइपरट्रोपिक हाइपरट्रोपिक वेंट्रिकल जब होता है तो हाइपरट्रोपिक का मतलब क्या होता है, हाइपरट्रोपिक का मतलब होता है जब उसका साइज़ बढ़ जाता है या वो प्रॉपर काम नहीं कर रहा होता या सख्त हो जाता है। अगर मैं अपने सिंपल वर्ड्स में कहूँ, सख्त हो जाता है, तो एट्रियम को बहुत ज़्यादा फोर्स चाहिए होती है
ताकि वो अपना ब्लड जो है वो वेंट्रिकल में पुश कर सके, ठीक है। इससे जो साउंड प्रोड्यूस होता है उसको हम बोलते हैं S4 साउंड, ठीक है। मैंने स्टार्ट में बात की थी कि नॉर्मल में S3 और S4 कैसे आते हैं। नॉर्मल में अगर एक हेल्दी पर्सन है, आप 16 ईयर से लेकर, हम जिसको यंग एज कहते हैं, ठीक है, यंग एज में S3 साउंड इज़ नॉर्मल, ठीक है। अगर वो प्रोड्यूस हो भी रही है तो एक नॉर्मल चीज़ की वजह से हो रही है या नॉर्मल है, ठीक है, क्योंकि ह्यूमन बॉडी जो इस एज में बहुत ज़्यादा प्रॉपर ही काम करती है, तो इस दौरान S3 साउंड प्रोड्यूस हो सकती है, ठीक है। S4 साउंड कैसे प्रोड्यूस होती है? S4 साउंड नॉर्मल इस ऐसे है कि जब एक ओल्ड मैन आता है तो उसमें ये S4 साउंड नॉर्मल होती है, क्योंकि उसका जो वेंट्रिकुलर है वो हाइपोट्रोपिक हो चुका होता है। तो हम ये कहते हैं कि एट्रियम को बहुत ज़्यादा फोर्स चाहिए होती है कि वो वेंट्रिकुलर को फिल कर सके, ठीक है, वेंट्रिकल को फिल कर सके। तो ये है हमारा S4 साउंड। मैंने फिर एक बात की कि सिस्टोलिक और डायसिस्टोलिक में किस तरह ये कौन सी साउंड्स कहाँ पे होती हैं, ठीक है। तो हम सिस्टोलिक और डायसिस्टोलिक में मैंने ऑलरेडी बताया हुआ है कि जब भी हम सिस्टोलिक और डायसिस्टोलिक ऑफ हार्ट की बात करते हैं तो हम वेंट्रिकल की बात कर रहे होते हैं, ठीक है। तो मैं वेंट्रिकल का सिस्टोलिक और डायसिस्टोलिक ड्रा करता हूँ, देखें। ये मैंने ड्रा किया है सिस्टोलिक फेज़, और ये है डायसिस्टोलिक यहाँ तक, और फिर अगेन सिस्टोलिक, अगेन डायसिस्टोलिक, ठीक है। तो सिस्टोलिक जो हार्ट सिस्टोलिक या वेंट्रिकुलर सिस्टोलिक होता है वो 0.3 सेकंड का होता है, और ये डायसिस्टोलिक 0.5 सेकंड्स का होता है, ठीक है। तो इसमें फर्स्टली जो स्टार्टिंग में सिस्टोलिक स्टार्ट में जो साउंड होता है उसको S1 बोलते हैं, और फिर जो एंड पे होता है, सिस्टोलिक के एंड पे होता है, उसके टू कंपोनेंट होते हैं, S2 के टू कंपोनेंट। फर्स्टली एयोर्टिक वाल्व क्लोज होते हैं और फिर पल्मोनरी वाल्व क्लोज होते हैं। इनकी मेन वजह ये है कि लेफ़्ट वेंट्रिकल स्ट्रॉन्ग होता है और वो बहुत आसानी के साथ ब्लड को पुश कर देता है, और ये वाल्व जल्दी क्लोज हो जाते हैं बनिस्बत हम दूसरे को पल्मोनरी वाल्व जो है। एयोर्टिक वाल्व पहले क्लोज होते हैं और पल्मोनरी बाद में होती है। तो हम एयोर्टिक कंपोनेंट ये हो गया और पल्मोनरी कंपोनेंट ये हो गया। फिर नेक्स्ट हमारे पास S3 साउंड है जो कि डायसिस्टोलिक में होती है, और फिर S4 साउंड है जो जो कि आल्सो डायसिस्टोलिक में होती है। तो ये था कि हमारा आज की वीडियो हार्ट साउंड्स के हवाले से, ठीक है। तो बी हैप्पी गुड डॉक्टर्स, गुड बाय।